हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, जय स्वामी नारायण। वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर न्यू चैप्टर, चैप्टर नंबर 4, रिप्रोडक्टिव हेल्थ। सो दिस चैप्टर इज रिलेटेड विथ अवर प्रीवियस चैप्टर, डेट इज़ रिप्रोडक्शन इन ह्यूमंस। ह्यूमंस के अंदर जो हमने रिप्रोडक्शन देखा एंड ऑल भी हमने ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो रिप्रोडक्शन देखा उसके रिलेटेड ये चैप्टर होगा, डेट इज़ चैप्टर नंबर 4 and this is our part 1. So in this chapter, this is our outline. We will see these 5 major topics. Our first topic will be the reproductive health problems and strategies. Then we will study about population and explosion and birth control. Then we will see the medical termination of pregnancy, then sexually transmitted diseases, and finally we will see about infertility. So these are the major topics in this chapter. We have to study all this topic. So first of all, the chapter introduction. So you have learned about human reproductive system and its function in chapter number 3. As we know, recently we have completed our chapter number 3, reproduction in humans. So we know all the process of reproduction. Now let's discuss a closely related topic, reproductive health. This is the main point, closely related. ये chapter उससे बहुत close से relate करता है and very important chapter है in your future life also and in exam point of view also. So what do we understand by this term? Reproductive health का मतलब क्या होता है? So the term simply refers to the healthy reproductive organs with the normal functions. Reproductive healthy होना मतलब क्या होना, कि वो जो कोई भी human है वो healthy हो, उसका reproduction function and organs सारे के सारे healthy हो, that is the reproductive health. So however, it has a broader perspective and includes the emotional and social aspects of reproduction also. So its importance, this is about its importance, in includes the emotionally and socially aspects of the reproduction also. So how this affects reproductive health affects in these two topics, particularly emotionally and socially. So according to the World Health Organization, WHO, reproductive health means a total well-being in all aspect of reproduction. This is the definition officially from the World Health Organization, that reproductive health ka matlab kya hota hai, a total well-being in all aspect of reproduction. Har ek jagah se wo perfect tandurast ho, healthy ho, that is the physical, emotional, behavioral and social. These 4 major, physically, emotionally, behaviorally and socially, that will be healthy. So therefore, a society with people having the physically and functionally normal reproductive organs and normal emotional and behavioral interactions among them in all sex related aspects might be called as reproductively healthy. So hum kisko bolenge reproductively healthy? So a society with the people aise hone chahiye, having a physically and functionally normal reproductive organs, meaning as we know reproductive organ kaun se hote hai humans ke andar, male reproductive organs different hote hai, female reproductive organs are different. So that all reproductive jo organs hai wo functionally normal hone chahiye, unka function kaisa hona chahiye, normal hona chahiye, okay. And emotional and behavioral जो उनका होता है interaction among them, उन दोनों के बीच में, okay, society के जो peoples होते हैं, people होते हैं, उनके बीच में जो emotionally and behaviorally जो interaction होते हैं, that all मतलब वो interaction जो होते हैं वो भी healthy होने चाहिए. So and with all the sex related aspects might be called as reproductively healthy. So that people can be called as reproductively healthy. So why is it significant to maintain the reproductive health and what are the methods taken up to achieve it? Okay, so we will see the some fundamentals about the ki kaise reproductive health usme maintain rakhi jaye.
ओके एंड व्हाट आर द मेथड्स, कि ऐसी कौन सी मेथड्स है जिनसे वो अचीव कर सके कि वो जो पीपल होते हैं वो रिप्रोडक्टिवली हेल्दी हो सके. सो लेट अस एग्जामिन देम. अवर फर्स्ट टॉपिक इज हियर रिप्रोडक्टिव हेल्थ प्रॉब्लम्स एंड स्ट्रेटेजीज. सो अवर चैप्टर इंट्रोडक्शन इज कम्प्लीटेड. नाउ फर्स्ट टॉपिक रिप्रोडक्टिव हेल्थ प्रॉब्लम्स एंड स्ट्रेटेजीज, प्रॉब्लम्स रिलेटेड टू दैट एंड व्हाट आर द स्ट्रेटेजीज टू अचीव. So we will study these two topics. Now India was amongst the first countries in the world to initiate the action plans and programs at a national level to attain total reproductive health as a social goal. So this is specially for the India, कि हमारे India के अंदर India ऐसी first country में से एक है. सो इन द वर्ल्ड डेट इनिशिएट द एक्शन प्लान्स, कि इंडिया ने, इंडिया और इंडिया जैसे कई देशों ने, कई कंट्रीज़ ने इनिशिएट किया है एक्शन प्लान्स, कि पर्टिकुलर एक्शन लेना उसके ऊपर. एंड द प्रोग्राम्स ऑल्सो फॉर दिस रिप्रोडक्टिव हेल्थ एट अ नेशनल लेवल, मीनिंग होल द कंट्री इज इंक्लूडेड इन दिस प्रोग्राम्स. सो टू अटेन द टोटल रिप्रोडक्टिव हेल्थ एज अ सोशल गोल, उन्होंने क्या किया है, ऐसे एक्शन प्लान्स एंड प्रोग्राम्स क्रिएट करे हैं डेट विल that will achieve by the social goal. Finally they can achieve the social goal. ये उनका social goal बन गया है, कि ये हमारा goal है. हर एक की life में कोई ना कोई goal होता है. So India की जो government है उसने ये programs and action plans start किए हैं, उनका ये social goal बन गया है कि सभी reproductively healthy होने चाहिए. This programs called as family planning. This is called as family planning. So question can be asked, and that were initiated in the 1951 एंड वेर पीरियडिकली असेस ओवर द पास्ट डिकेट्स. सो इसका जो फॉलो किया गया है, पास्ट डिकेट से ये फॉलो हुआ होता आया है 1951 से लेके अभी तक. सो इम्प्रूव्ड प्रोग्राम्स कवरिंग वाइडर रिप्रोडक्शन रिलेटेड एरियाज आर करंटली इन ऑपरेशन अंडर द पॉपुलर नेम डेट इज रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ केयर RCH programs. सो दिस इज़ द नेम ऑफ पर्टिकुलर प्रोग्राम्स, कि ऐसे कौन से प्रोग्राम है जो इम्प्रूव्ड प्रोग्राम्स है एंड दे आर वाइडर रिप्रोडक्शन रिलेटेड एरियाज एंड डेट आर करंटली इन ऑपरेशन, वो फिलहाल अभी चल ही रहे हैं, करंटली इन ऑपरेशन अंडर द पॉपुलर नेम डेट इज़ द रिप्रोडक्टिव एंड चाइल्ड हेल्थ केयर RCH programs. सो क्वेश्चन कैन बी आस्क फ्रॉम हियर. नाउ क्रिएटिंग अवेयरनेस अमंग पीपल अबाउट द वेरियस रिप्रोडक्शन रिलेटेड एस्पेक्ट, this is the first point, and providing the facilities and support for building up a reproductively healthy society are the major task under these programs. So we have seen the this program, okay, reproductive and child health care. So in programs jo hote hain, aise programs ke andar inka goal kya hota hai. So first of all creating awareness, awareness ko create karenge, wo people ko jagrut karenge among people about the various reproduction related aspect, ki there are different aspects and fundamentals about the reproduction, and they will provide the facilities and support for building up a reproductively healthy society. वो क्या करेंगे, provide करेंगे उस ऐसी facilities को जो reproductively healthy के लिए वो ज़रूरी है, and that will also they will support for building a reproductively healthy society. These are the two major tasks under this program, कि उनका काम ये दोनों उनके important मेजर टास्क है. सो विद द हेल्प ऑफ ऑडियो विजुअल एंड द प्रिंट मीडिया, गवर्नमेंटल एंड नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज हैव टेकन वेरियस स्टेप्स टू क्रिएट द अवेयरनेस अमंग द पीपल अबाउट रिप्रोडक्शन रिलेटेड एस्पेक्ट. सो हाउ दे आर क्रिएटिंग अवेयरनेस, वो अवेयरनेस कैसे क्रिएट करते हैं. सो विद द हेल्प ऑफ ऑडियो विजुअल, मीनिंग फॉर एग्जाम्पल इन द टेलीविजन, यू कैन सी द एडवर्टाइजमेंट इन टेलीविजन, इन इंटरनेट एट्सेट्रा एट्सेट्रा. सो डेट इज़ द ऑडियो विजुअल, मतलब हम सुनाई भी दे हमको और विजुअल मतलब देख भी सके हम. सो वैसी एडवर्टाइज होती है, गवर्नमेंटल की होती है, नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज भी की होती है, एंड प्रिंट मीडिया डेट इज़ द न्यूज़पेपर. ओके न्यूज़पेपर, दिव्य भास्कर, गुजरात समाचार, संदेश एट्सेट्रा एट्सेट्रा, दे आर द न्यूज़ पेपर्स एंड दे आर कॉल्ड एज प्रिंट मीडिया. सो ये प्रिंट मीडिया एंड ऑडियो विजुअल से ये गवर्नमेंटल एंड नॉन गवर्नमेंटल जो एजेंसी है वो डेट विल टेकन द वेरियस स्टेप्स टू क्रिएट द अवेयरनेस अमंग पीपल अबाउट द रिप्रोडक्शन रिलेटेड एस्पेक्ट्स. सो आपने कहीं पर देखा ही होगा ये सारे एडवर्टाइजमेंट और रिलेटेड विथ द रिप्रोडक्शन. सो कीप इन माइंड दिस थिंग. नाउ पेरेंट्स,
other close relatives, teachers and friends also have a major role in this dissemination of the above information. So which are the people, important people are parents hai hamare, other close relatives hai, teachers hai, friends hai, all these people have a major role, unka ek major role hota hai ki ye information ko bhi disseminate kare. Introduction of a sex education in schools should also be encouraged to provide the right information to the young so as to discourage children from believing in myths and having a misconceptions about the sex related aspects. So पब्लिक को अवेयरनेस क्यों बतानी जरूरी है? अवेयरनेस मीनिंग पीपल, ऐसे लोग होते हैं सोसाइटी के अंदर जो मिथ में बिलीव करते हैं, मिथ्स मतलब जो अंधश्रद्धा हम बोलते हैं, वो मिथ्स में जो बिलीव करते हैं उनको भी एक अवेयर करना है. एंड स्कूल में भी सेक्स एजुकेशन दिया जाता है बिकॉज दे आर यंग. स्कूल में आप लोग यंग ही हो अभी, सो यू विल नो दिस ऑल दिस फंडा एंड दिस इज इम्पोर्टेंट फॉर यू एंड ऑल द यंगस्टर्स. Proper information about the reproductive organs, adolescence and related changes, shape and hygienic sexual practice, sexually transmitted diseases is that is called as STD, मतलब कि ऐसे diseases जो sexually transmit होते हैं, and AIDS, AIDS is one of them. So etc. are the diseases and they will help people, especially those in the adolescent age group, टू लीड अ रिप्रोडक्टिवली हेल्दी लाइफ. एडोलसेंट एज ग्रुप मतलब कि उनको ज़्यादा इफेक्ट करता है ये सारी चीज़ें जो ये रिप्रोडक्टिव, और उनकी जो एज होती है पर्टिकुलर एडल्ट जो होते हैं उनको ये सब अफेक्ट करेगा. सो यू कैन सी हियर प्रॉपर इन्फॉर्मेशन अबाउट रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स, कि रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स जो ह्यूमन्स के अंदर होते हैं उसकी प्रॉपर इन्फॉर्मेशन दे शुड नो. देन एडोलसेंस मीनिंग द एडल्ट जो होते हैं और उसके अंदर जो चेंजेस होते हैं रिलेटेड चेंजेस, कि एडल्ट के अंदर ऐसे ऐसे चेंजेस होने चाहिए उसका भी नॉलेज होना चाहिए. एंड अनदर इज इम्पॉर्टेंट इज सेफ एंड हाइजेनिक सेक्सुअल प्रैक्टिसेस. सो जब भी वो सेक्सुअल प्रैक्टिस करेंगे सो डेट विल बी सेफ एंड हाइजेनिक होना चाहिए वो. एंड सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीज जो होते हैं उनकी भी अवेयरनेस होनी चाहिए, एंड एड्स के बारे में भी. सो एट्सेट्रा दिस आर द सम पॉइंट्स एंड एट्सेट्रा would help the people, especially those in the adolescent age group, to lead the reproductively healthy life. So educating the people, especially fertile couples and those in the marriageable age group, किनको हम एजुकेट कर सकते हैं रिप्रोडक्शन के बारे में? सो फर्टाइल कपल्स, कि जो न्यू कपल्स होते हैं, देन मैरिजेबल एज ग्रुप होता है कि जिनकी एज हो गई है मैरिज की, एंड अबाउट अवेलेबल बर्थ कंट्रोल ऑप्शंस, कि बर्थ कंट्रोल कैसे किया जा सकता है. देन केयर ऑफ प्रेग्नेंट मदर्स, कि मदर्स प्रेग्नेंट जब होती है उनकी केयर कैसे करते हैं. पोस्ट नेटल केयर ऑफ मदर मीनिंग डिलीवरी के बाद, जब बच्चा डिलीवर होता है उसके बाद की जो केयर होती है डेट इज़ द पोस्ट नेटल केयर. एंड द मदर एंड चाइल्ड, मतलब मदर की भी एंड चाइल्ड की भी जो केयर होती है डेट इज़. देन इम्पोर्टेंस ऑफ ब्रेस्ट फीडिंग, वी हैव ऑल्सो सीन इन प्रीवियस लेक्चर ऑल्सो, ब्रेस्ट फीडिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. And equal opportunities for the male and the female child. This is very important point in we can say in India currently. Male and female का जो difference होता है, you can also know about Beti Bachao Beti Padhao, the event going on through the our Indian government, Beti Bachao Beti Padhao. That is for the equality. Male and female की जो equal है, वी कैन से ऑल्सो कि दिकरो दिकरी एक समान, गुजराती में आपने सुना होगा. सो डेट इज़ इक्वल अपॉर्चुनिटी फॉर द मेल एंड द फीमेल चाइल्ड. ऐसा नहीं है कि फीमेल चाइल्ड है तो वो कुछ काम की नहीं है, दोनों इक्वल होते हैं, मेल एंड फीमेल बोथ आर इक्वल होते हैं. सो एट्सेट्रा सम पॉइंट्स वुड एड्रेस द इम्पोर्टेंस ऑफ ब्रिंगिंग अप सोशियली कंसियस हेल्दी फैमिलीज. सोशियली कंसियस मीनिंग कि उनको सभी चीज़ें नॉलेज होना चाहिए, हेल्दी फैमिलीज ऑफ डिजायर्ड साइज. सो अवेयरनेस ऑफ प्रॉब्लम्स ड्यू टू द अनकंट्रोल्ड पॉपुलेशन ग्रोथ, देन सोशल एविल्स लाइक द सेक्स एब्यूज, सेक्स रिलेटेड क्राइम्स एट्सेट्रा नीड टू बी क्रिएटेड टू इनेबल पीपल टू थिंक एंड टेक अप नेसेसरी स्टेप्स टू प्रिवेंट देम, उससे कैसे बचा जाए, एंड देयर बाय बिल्ड अप अ सोशली रिस्पॉन्सिबल एंड हेल्दी सोसाइटी. कि पीपल को अवेयरनेस प्रॉब्लम्स की भी होनी चाहिए कि ऐसी प्रॉब्लम्स होती है जो अनकंट्रोल्ड पॉपुलेशन होता है, ओके, डेट इज़ द वी कैन से
हम दो हमारे दो ऐसे कुछ प्रोग्राम्स चल रहे, हम दो हमारा एक। सो उससे क्या होता है कि ऐसे गवर्नमेंट की जो प्रोग्राम होते हैं, अवेयरनेस होती है, सो पीपल कैन थिंक कि हमें कंट्रोल में रह के ही हमारी पॉपुलेशन बढ़ानी है या हमारी जनरेशन आगे बढ़ानी है। ऐसे नहीं कि पहले ज़माने में एक फैमिली होती थी, मदर एंड मतलब एक पेरेंट होता था, उनके 7-8 बच्चे हुआ करते थे, अभी तो नहीं होता है ऐसा। सो डैट इज़ द अनकंट्रोल पॉपुलेशन ग्रोथ, उसकी भी अवेयरनेस होनी चाहिए, वो एक प्रॉब्लम है। देन अनदर प्रॉब्लम इज सोशली एविल्स। सोशल एविल्स कौन है? जो वी कैन से कि जो सेक्स एब्यूज़ करते हैं, सेक्स रिलेटेड क्राइम करते हैं, अभी थोड़ा बढ़ गया है ये सब। सो ये सब ना हो उसका भी एक ध्यान रखना है। दैट इज़ दैट अवेयरनेस ऑफ प्रॉब्लम्स इज क्रिएटेड टू एनेबल पीपल, पीपल को पता चल सके एंड वो सोच सके ऐसा कि टेक अप द नेसेसरी स्टेप्स टू प्रिवेंट, कि उसे कैसे बचा जाए एंड देयर बाय बिल्ड अप अ सोशली रिस्पॉन्सिबल एंड हेल्दी सोसाइटी। हमको क्या चाहिए? फाइनली हेल्दी सोसाइटी चाहिए एंड सारे के सारे रिस्पॉन्सिबल होने चाहिए सोशली। सो सक्सेसफुल इम्प्लीमेंटेशन ऑफ वेरियस एक्शन प्लान्स टू अटेन द रिप्रोडक्टिव हेल्थ रिक्वायर्स अ स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज, देन प्रोफेशनल एक्सपर्टाइज एंड मटीरियल सपोर्ट ऑल्सो। सो सक्सेसफुल हम कब हो गए इन सब चीज़ों में? इम्प्लीमेंटेशन कब होगा सक्सेसफुली ऑफ वेरियस एक्शन, कि जो ये एक्शन प्लान्स हम जो ले रहे हैं, जो गवर्नमेंट ले रही है, सो हाउ डे दे सक्सेस? सो प्लान्स टू अटेन द रिप्रोडक्टिव हेल्थ रिक्वायर्स, वो उसको क्या ऐसी रिक्वायरमेंट होगी? सो स्ट्रॉन्ग इंफ्रास्ट्रक्चरल फैसिलिटीज चाहिए, प्रोफेशनल एक्सपर्टाइज चाहिए। ऐसा नहीं कि जैसे तैसे लोग आके बोल जाए और आपको अवेयर करे, वो प्रोफेशनल होने चाहिए, प्रोफेशनली एक्सपर्टाइज होने चाहिए एंड मटीरियल सपोर्ट भी होना चाहिए। मटीरियल सपोर्ट इन केस ऑफ एवरीथिंग, मीनिंग अवेयरनेस टू रिलेटेड टू अवेयरनेस एंड ऑल दीज थिंग्स। सो दिस आर एसेंशियल टू प्रोवाइड द मेडिकल असिस्टेंस एंड केयर टू पीपल इन द रिप्रोडक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स लाइक प्रेगनेंसी, डिलीवरी, STDs, अबॉर्शंस, कॉन्ट्रेप्शंस, मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स, इनफर्टिलिटी एट्सेट्रा आर द पॉइंट्स। कि वो ये सब करना एसेंशियल क्यों होता है? कि वो प्रोवाइड कर सके मेडिकल असिस्टेंस, कि वो प्रोफेशनल एक्सपर्ट जो होते हैं, मेडिकल डॉक्टर्स होते हैं, वो डॉक्टर्स एक पूरी तरह से आपको दे कैन सेड यू द एंड कैन इन्फॉर्म यू टू एवरी पीपल, यू कैन से द इन द रिप्रोडक्शन रिलेटेड प्रॉब्लम्स, की जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसकी अवेयरनेस जो होती है वो डॉक्टर्स एंड जो प्रोफेशनल एक्सपर्ट्स होते हैं, दे विल स्प्रेड दिस ऑल दिस फंडामेंटल एंड ऑल दिस इंफॉर्मेशन। सो जस्ट लाइक प्रेगनेंसी, डिलीवरी, STDs, अबॉर्शंस, STDs सोशली सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज, देन अबॉर्शंस, कॉन्सेप्शंस, मेंस्ट्रुअल प्रॉब्लम्स एंड इनफर्टिलिटी, ऐसे तो बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है कि जिसकी अवेयरनेस वो मेडिकल असिस्टेंस प्रोवाइड करते हैं। सो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द बेटर टेक्निक्स एंड न्यू स्ट्रेटेजीज फ्रॉम टाइम टू टाइम आर ऑल्सो रिक्वायर्ड टू द प्रोवाइड मोर एफिशियंट केयर एंड असिस्टेंस टू द पीपल। सो हियर रेगुलर टाइम इज वेरी इंपॉर्टेंट, कि वो जो भी स्ट्रेटेजीज और टेक्निक्स है वो टाइम टू टाइम प्रोवाइड होना जरूरी है पीपल जो होते हैं सोसाइटी के पास। ये जो भी सारे इम्प्लीमेंटेशन है वो पहुंचना जरूरी है टाइम टू टाइम। सो दैट विल द एफिशिएंट केयर एंड असिस्टेंस टू द पीपल। सो स्टेच्यूटरी बैन ऑन द एमिनोसेंटेसिस फॉर द सेक्स डिटर्मिनेशन टू लीगली चेक इंक्रीजिंग मिनेसी ऑफ द फीमेल पोइटिसाइड्स, मैसिव चाइल्ड इम्यूनिसेशन एट्सेट्रा आर सम प्रोग्राम्स डेट मेरिट मेंशन इन दिस कनेक्शन। सो कुछ ऐसे प्रोग्राम्स होते हैं, फॉर एग्जाम्पल कि एक तो स्टेच्यूटरी बेन है एमिनोसेंटेसिस फॉर द सेक्स डिटर्मिनेशन, कि आप जब बच्चा वर्म के अंदर जब डेवलप हो रहा है तो यू कैन नॉट डिटरमाइन द सेक्स कि वो मेल है या फीमेल है, बिकॉज फीमेल होती है तो लोगों को प्रॉब्लम होती है। सो सेक्स डिटर्मिनेशन वो एक इलीगल डेट इज़ क्राइम एंड टू लीगली चेक द इंक्रीजिंग मिनेसी ऑफ द फीमेल पोइटिसाइड्स, कि सम केसेस द लीगल ऑल्सो डेट इज़ फॉर एग्जाम्पल सम डिसीजिज टू देयर डेवलपिंग बेबी, कि ऐसे कुछ डिसीजिज तो नहीं है बेबी के अंदर जो बच्चा होने वाला है। सो कुछ चीज़ें लीगल होती हैं, कुछ इलीगल होता है। सो ऐसे सारे प्रोग्राम्स भी क्रिएट होते हैं एंड इन एमिनोसेंटेसिस सम ऑफ द एमिनियोटिक फ्लूइड of the developing fetus is taken to analyze the fetal cells,
एंड डिजॉल्व सब्सटेंसेस। सो कुछ ऐसे प्रोग्राम्स के अंदर क्या होता है कि बेबी जो होती है डेट इज़ कॉल्ड एज फीटस, वी हैव सीन इन अवर प्रीवियस चैप्टर कि फीटस किसको बोलते हैं। सो फीटस मीनिंग जो डेवलप हो रहा है बेबी वो। सो कुछ उसके एमिनियोटिक फ्लूइड लिए जाते हैं एंड डेट वीज एनालाइज इन द लेबोरेटरी एंड द फेटल सेल्स एंड डिसोल्व सब्सटेंसेस। ये सारी की सारी लेबोरेटरी में टेस्टिंग होती है कि जो बच्चा अंदर डेवलप हो रहा है उसके अंदर कोई प्रॉब्लम या वगैरह कुछ नहीं है। एंड दिस प्रोसीजर इज यूज टू टेस्ट, ये किसके लिए टेस्ट होता है, फॉर द प्रेजेंस ऑफ सर्टेन जीनेटिक डिसऑर्डर्स। जीनेटिक डिसऑर्डर्स मीनिंग द डिसऑर्डर्स पासिंग थ्रू द पेरेंट्स, पासिंग फ्रॉम द पेरेंट्स टू द फीटस। सो जीनेटिक डिसऑर्डर्स तो नहीं है, सच एज डाउन सिंड्रोम है, हीमोफीलिया है, सिकल सेल अनिमिया है, दिस आर द मेजर डिसीजेस एंड जीनेटिक डिसऑर्डर्स एंड एट्सेट्रा। सो डिटरमाइन द सर्वाइवेबिलिटी ऑफ द फीटस कि वो फीटस कितना सर्वाइव कर सकता है या फिर सर्वाइव नहीं कर सकता। सो ये सब लीगल चीज़ें होती है कि जो आपके डेवलपिंग जो बेबी है फीटस जो है उसका हम टेस्ट कर सकते। सो रिसर्च ऑन वेरियस रिप्रोडक्शन रिलेटेड एरियाज आर इनकरेज एंड सपोर्टेड बाय द गवर्नमेंटल एंड नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज टू फाइंड आउट द न्यू मेथड्स एंड और टू इम्प्रूव अपॉन द एक्सिस्टिंग वंस। सो वेरियस रिसर्चेस आर गोइंग ऑन इन द लेबोरेटरी एंड वेरियस रिप्रोडक्शन रिलेटेड एरियाज डेट आर द एनकरेज एंड सपोर्टेड बाई गवर्नमेंटल एज वेल एज नॉन गवर्नमेंटल एजेंसीज ऑल्सो। कि ऐसा जरूरी नहीं है कि गवर्नमेंट ही ये सारे प्रोग्राम करे, नॉन गवर्नमेंटल एजेंसी ऑल्सो दे आर ऑल्सो सपोर्टिंग दिस रिसर्चेस एंड एनकरेज। सो दे विल फाइंड आउट द न्यू मेथड्स और टू इम्प्रूव अपॉन द एक्सिस्टिंग वंस। कि हाल में अभी जो टेम्पररीली जो हम यूज़ कर रहे हैं कुछ ऐसी मेथड्स, सो डेट विल बी इम्प्रूवड बाई दिस रिसर्चेस। सो डू यू नो डेट सहेली अ न्यू ओरल कॉन्सेप्टिव फॉर द फीमेल्स वॉज डेवलप बाय द साइंटिस्ट एट द सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट डेट इज CDRI इन लखनऊ इंडिया। कि ऐसा एक सहेली जो होता है, ऐसे बहुत सारे प्रोग्राम्स गवर्नमेंट एंड नॉन गवर्नमेंटल एजेंसी करती है, डेट इज एंड हियर वन बेस्ट एग्जाम्पल इज सहेली। सो क्वेश्चन कैन बी आस्क फ्रॉम हिम हियर दैट सहेली क्या है, अ न्यू ओरल कॉन्सेप्टिव है फॉर द फीमेल्स, फीमेल के लिए। सो डेट वॉज डेवलप बाय द साइंटिस्ट ऑफ इंडिया लखनऊ इंडिया एंड डेट इज द बाय द CDRI सेंट्रल ड्रग रिसर्च इंस्टीट्यूट। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट फॉर द MCQs ऑल्सो। सो द इम्पॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आई एम गिविंग यू अबाउट द सहेली। सो सहेली इज अ पिल, कॉन्ट्रासेप्टिव पिल्स। सो वो ऐसी एक मेडिकेशन है, टाइप ऑफ मेडिकेशन। सो वो क्या होता है कि फीमेल्स को बहुत सारी जो प्रॉब्लम्स होती है उससे वो डेट विल प्रिवेंट। सो फॉर एग्जाम्पल अनवॉन्टेड प्रेगनेंसी एंड सम हॉर्मोनल प्रॉब्लम्स एट्सेट्रा एट्सेट्रा। सो सहेली इज वेरी इंपॉर्टेंट एंड डेट इज डेवलप्ड बाय द इंडियन साइंटिस्ट। सो दिस इज इम्पॉर्टेंट। नाउ बेटर अवेयरनेस अबाउट द सेक्स रिलेटेड मैटर्स, इंक्रीज नंबर ऑफ मेडिकली असिस्टेड डिलीवरीज एंड बेटर पोस्ट नेटल केयर लीडिंग टू द डिक्रीज मैटरनल एंड इन्फंट मोर्टालिटी रेट्स। कि अवेयरनेस बेटर है, ओके, देन इंक्रीज द नंबर ऑफ मेडिकली असिस्टेड डिलीवरीज। कि मेडिकली असिस्टेड डिलीवरीज ज़्यादा हो रही है, इंक्रीज मतलब कि वो सबसे ज़्यादा हो रही है बिकॉज दे आर मेडिकली असिस्टेड, मतलब वो एक कंप्लीट होगा प्रोसेस। एंड बेटर पोस्ट नेटल केयर ऑल्सो, कि बच्चा एक बार डिलीवर होता है उसके बाद भी उसकी बेटर केयर हो रही है तो हमें क्या चाहिए। सो सोसाइटी विल बी हेल्थियर, सो डेट विल लीडिंग टू द डिक्रीज मेटरनल एंड इन्फेंट मोर्टालिटी रेट्स। कि जो भी उनके अंदर जो प्रॉब्लम्स होती है वो काफ़ी डिक्रीज़ हो जाती है, मोर्टालिटी रेट्स भी उनमें डिक्रीज़ हो जाती है। एंड इंक्रीज द नंबर ऑफ कपल्स विद द स्मॉल फैमिलीज, कि स्मॉल जो फैमिलीज है वो थोड़ी ज़्यादा हो। देन बेटर डिटेक्शन एंड क्यूर ऑफ STDs, जो क्यूर मीनिंग ट्रीटमेंट ऑफ दिस सोशली सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिसीजेज। एंड ओवरऑल इंक्रीज द मेडिकल फैसिलिटीज फॉर ऑल सेक्स रिलेटेड प्रॉब्लम्स एट्सेट्रा। सो ऑल इंडिकेट द इम्प्रूवड रिप्रोडक्टिव हेल्थ ऑफ द सोसाइटीज़। कि अगर सारे पॉजिटिव चीज़ें जो हो रही है डेट इज इंडिकेट द रिप्रोडक्टिव हेल्थी सोसाइटी। सो इन नेक्स्ट लेक्चर वी विल स्टडी अबाउट अवर 4.2 पॉपुलेशन स्टेबिलाइजेशन एंड बर्थ कंट्रोल। सो थैंक यू, जय स्वामीनारायण।